من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباءهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لا مرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب عليم قالوا طائركم معكم أين ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دوني آلهة إن يردني الرحمن بغر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني ذل في غلال مبين إني أموت بربكم فاسمعون خيل تقول الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومي من بعده من جود من السماء وما كنا موزرين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسنة العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وَيَوْمَ كُلُّ لَمَّا جَمْعُ الَّذِينَ مُحْغَرُونَ فَآيَاتُ اللَّهُمُ الْأَرْضُ مَيْتَ أَحْيَيْنَاهَا فَأَخْرَجْنَا مِنْهَا حَبًّا فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ وَجَعَلْنَا فِيهَا جَنَّاتٍ مِنْ نَخِيلٍ وَأَعْنَامٍ وَفَجَّرْنَا فِيهَا مِنَ الْعُيُونِ لِيَأْكُلُوا مِنْ ثَمَرِهِ وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ أَفَلَا يَشْكُرُونَ سُبْحَانَ الَّذِي خَلَقَ الْأَزْوَاجَ كُلَّهَا مِمَّا تُنْبِتُ الْأَرْضُ وَمِنْ أَنْفُسِهِمْ وَمِمَّا لَا يَعْلَمُونَ فَآيَاتُ لَهُمُ اللَّيْلُ نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك التقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآيات لهم أنا حملنا ذرية في الفلك المشحون والأرض خلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا سريق لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى الآهين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفهم لعلكم ترحمون وما تأتهم من آيات من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم وافقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أن يطعموا ما الله يشاء وطعم إن أطعم الله في غلال مبين ويقولون مات هذا الوعد إن كنتم صادقين ما يقولون إلا صيحة واحدة تأخذهم فهم يقسمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداد إلى ربهم يرسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع الذين محرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون السلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وعن بدون هذا صراط مستقيم ولقد أغلى منكم جبلا كثيرا أفلم تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمون أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فإنا يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره نقصه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر ما كان حيهم ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنا ركوبهم ومنها يأكلون ولو فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون فاتخذوا من دون الله آلهة لعلهم يصرون لا يستطيعون نصرا وهم لهم جهد محضرون فلا يحزن قولهم إن نعلم لا لا فلا يحزن قولهم إن نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي وما فهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى مفطور ثم ارجع البصر كرتين يقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين واعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتيكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم وأجهروا به إن عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أم أمنتم ما في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم ما في السماء أن يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتق منثور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي صبيا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله فإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن هلكني الله ومعي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن
آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين ولا أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. فاتحة. دستیاب نہ تھا گزر گئے تھے کئی دن کہ گھر میں آب نہ تھا اگر بہشت میں ہوتے نہ کوثر و تسنیم اگر بہشت میں ہوتے تو رونے والوں کی آنکھوں کا پھر جواب نہ تھا گزر گئے تھے کئی دن کہ گھر میں آب نہ تھا وہ لوگ جمع تھے قتلے حسین پر کے جنہیں الخدا کے خوف سے محمد سے
हिजाब न था, खुदा से खौफ मोहम्मद से कुछ हिजाब न था। गुजर गए थे कई दिन के घर में आम न था, गजब की जाह के दरबार में सताम गर के, गजब की जाह के दरबार में सताम गर के, खड़ी थी बिनते अली और कुछ है जाब न था। खड़ी थी बिनते अली और कुछ हिजाब न था, गुजर गए थे कई दिन के घर में आब न था। मगर हुसैन से साबिर को इस तरह था, गुजर गए थे कई दिन। ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयिल अज़ीम, हसबुनल्लाह व निअमल वकील, निअमल मौला व निअमन नसीर। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह الواحد الاحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على الرسول الأمي المكي المدني الهاشمي القرشي المطلبي مولانا و مولى الكونين جد الحسن والحسين ابو القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين وبعد يوم الدين اللهم لعن قاتل فاطمة الزهراء سلام الله عليها اللهم لعن قتلة الحسين وأولاده وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الحكيم وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا। नाज़रीन किराम, आज की ये मजलिस एक कनीज़े सैयदा कई साल सवाब की है। इस मजलिस को उनके पसमंदगान, उनकी बेटियों ने ख़ास तौर से मुनाकिद किया है, जिनके लिए ये लम्हात बहुत सख्त हैं, इसलिए कि माँ बाप में से किसी एक का फिराक भी औलाद के लिए बहुत सख्त होता है। इस वबा में इन हालात ने इनके सरों से चंद दिन क़ब्ल इनकी माँ का साया छीन लिया और अब आज ये ख़बर मिली कि ख़ुद इनके वालिद माजिद जो अलील थे, बीमार थे, वो भी इस दार फ़ानी से कूच कर गए। परवरदिगार इनके वालिदैन को जवारे मासूमीन में जगह इनायत फरमाए, इन बच्चों को अल्लाह सब्र जमील अता करे, अहले बैत के सदक़े में परवरदिगार ये रहमतों का महीना, ये करम का महीना, ये मग़फ़िरत का महीना, ये गुनाहों के ख़त्म हो जाने का महीना है। मेरे अल्लाह, इस महीने में इन मरने वालों को अपनी रहमतों में शामिल फरमा और इन बच्चों को परवरदिगार
सब्र की क़ुव्वत अता फरमा, इन्हें सब्र जमील अता फरमा, इनके सब्र का अजर परवरदिगार अपनी जानिब से बेहतरीन तौर पे मुअय्यन फरमा। मैं गुज़ारिश करूँगा तमाम नाज़रीन से एक बार सूरह हम्द और तीन मरतबा सूरह इख़लास की तिलावत फरमा कर मरहूमा और मग़फ़ूरा अनीस फ़ातिमा बिनते मिर्ज़ा मुख्तार हुसैन साहब और मरहूम शाह सैयद शाह इम्तियाज़ हुसैन साहब मरहूम की रूह को ईसाल फरमा दें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد अल्लाहु समद वलम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन। अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद। अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद। परवरदिगार इन सूरों का सवाब इन मरहूमीन की अरवाह को इसाल फरमा बहक मुहम्मद व आलि मुहम्मद। आप तमाम हज़रात से गुजारिश है मरहूमीन की तरवीय रूह और अपने अपने मरहूमीन के इसाल सवाब के लिए मिलजुल के सलावात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मैंने जिस आया करीमा को सरनामे सुखन के तौर पे मुंतखब किया, अल्लाह बंदों को बल्कि यूं कहूँ हर औलाद को इस आयत में तरबियत का एक सलीका भी और उसके साथ साथ उनके एक वजीफे और ज़िम्मेदारी की तरफ भी इशारा कर रहा है। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। आम तौर से इस आयत को हम सब अपनी नमाजों में कुनूत का हिस्सा बनाते हैं और पढ़ते हैं परवरदिगार उन दोनों पे वैसे ही रहमत नाजिल फरमा जिस तरीके से उन्होंने बचपने में हमारे ऊपर रहमतें की, हमारे साथ रहमत भरा सलूक किया। दुआ किससे की जा रही है? परवरदिगार से। बलागत कुरानी यह है, खुदा को अल्लाह भी कह के पुकारा जा सकता था, खालिक भी कह के आवाज़ दी जा सकती थी, करीम भी कह के पुकारा जा सकता था, रहमत का मुतालबा था रहीम भी कह कर के पुकारा जा सकता था, मगर जो दुआ करवाई जा रही है उसमें परवरदिगार को रब कह के पुकारा जा रहा है। क्यों? इसलिए कि जिनके लिए दुआ करवाई जा रही है वो हमारे रब मजाजी। रब रहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। ए मेरे परवरदिगार, ए मेरे पालने वाले, उन दोनों पे वैसे ही रहमत नाजिल फरमा जिस तरीके से उन्होंने बचपने में हमारी रुबूबियत की, हमें पाला, हमें परवान चढ़ाया। शायद खुदावंदे आलम अपनी रुबूबियत के ज़रिए से इन पालने वालों के लिए दुआ करवा के बताना ये चाहता है कि इंसान सोचे अगर तुम उस परवरदिगार हकीकी तक पहुंचना चाहते हो या पहुंचे हो
तो उसमें भी पूरा पूरा हिस्सा उन्हीं पालने वाले वालिदैन का है कि जिन्होंने तुम्हारी तरबियत करके तुम्हारे अंदर, तुम्हारे अक्ल में, तुम्हारे शऊर में, तुम्हारे ज़मीर में, तुम्हारे वजूद में खलाकियत और खुदाशनासी का जज्बा पैदा किया। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। तो पहली लताफत जो इस आयत में पाई जाती है वो खुद एक रब से दूसरे रब के लिए दुआ की जा रही है, एक रब हकीकी है उससे अपने रब मजाजी के लिए दुआ की जा रही है। वो जो पूरी कायनात का और ख़ुद हमारे वालिदैन का रब है उससे हम दुआ कर रहे हैं, उनके लिए जिन वालिदैन ने हमें पाला है। लेकिन ताकीद इसका लुत्फ और बढ़ा रही है, कमा रब्बयानी सगीरा, परवरदिगार उसी तरीके से रहम कर जैसे इन्होंने बचपने में हमारे ऊपर रहम किया। क्या मतलब? बचपने में कीमती से कीमती शय हो, एक बच्चा मां की आगोश में हो, मां हीरे का हार पहने हो, अगर ये बच्चा हाथ बढ़ा के उस हार को पकड़ ले और तोड़ दे तो आप बताइए क्या ये मां उस बच्चे को मारेगी कि उसने इतना बड़ा नुकसान कर दिया? नहीं मारेगी। क्यों नहीं मार रही है? गलती के बावजूद सजा नहीं दे रही है। गलती है, अभी यही काम कोई बड़ी औलाद में कर दे तो उसे मार भी पड़ेगी, मगर इस बच्चे को मारा नहीं जा रहा है, बल्कि इस हालत में भी कि जहां बच्चे ने इतनी कीमती शय तोड़ दी, मां तरहम दिखा रही है, रहमत दिखा रही है, प्यार दिखा रही है। क्यों? कमा रब्बयानी सगीरा, परवरदिगार जैसे बचपने में हमने बड़ी से बड़ी कीमती चीजों को अगर नुकसान भी पहुंचा दिया तो उन्होंने उसके बदले में हमें कोई सजा नहीं दी, मेरे अल्लाह तू भी इनके ऊपर उसी तरीके से रहमत नाजिल कर। यानी अगर इनके जरिए से तेरी मासियत हो गई है, तेरी गुनाह के सरजद हो गए हैं, तो मेरे परवरदिगार जैसे इन्होंने बचपने में हमें छोड़ दिया उसी तरीके से परवरदिगार तू इनके ऊपर अपनी रहमतों को नाजिल फरमा। कमा रब्बयानी सगीरा। आप इस आयत के ऊपर अगर तवज्जो करें तो इस आयत में परवरदिगार इस ताकीद को रखवा के बता रहा है, रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, जैसे उन्होंने हमारी बचपने में तरबियत की रहम के साथ। नहीं, एक और मरहला तय करना चाहते हैं। शायद इस आयत में सगीरा की जो शर्त लगाई है वो इसलिए कि जिस तरीके से बचपने में वालिदैन बगैर किसी लालच के, बगैर किसी खुदगर्जी के, बगैर किसी मुतालबे के उधर से कुछ मिले हमारी तरबियत कर रहे थे, जब माँ बाप बचपन में औलाद की तरबियत कर रहे होते हैं तो उस वक्त कभी ये नहीं सोचते कि ये इसको पालो कि ये हमें गिज़ा देगा, ये हमें लिबास देगा, ये हमारा सहारा। नहीं, बचपने में जब वालिदैन परवरिश करते हैं तो सिर्फ और सिर्फ इखलास होता है, खुलूस होता है, वो भी माँ जैसी रहमदिल शख्सियत। तो परवरदिगार जैसे उन्होंने बगैर किसी गरज के हमारे ऊपर रहमतें नाजिल की, उसी तरीके से परवरदिगार इन पे रहमत नाजिल करने में इनके आमाल को न देखना, इनके अखलाक और किरदार पे तवज्जो न करना। मेरे अल्लाह, जैसे इन्होंने कल हमें रहम के लायक समझा, इसलिए कि हम इनके सामने एक नाचीज शय थे,
हमारे अंदर कुव्वत नहीं थी, ताकत नहीं थी, शऊर नहीं था, फिक्र की सलाहियत नहीं थी। उसी तरीके से परवरदिगार तेरी रुबूबियत के मुकाबले में ये हमारे वालिदैन इनको एक नाचीज शय समझ के मगर परवरदिगार अपनी रहमतों में शामिल कर ले। ये दुआ वालिदैन के हक में कुरान मजीद में फर्जंदान आदम और हर इंसान के जो अपने वालिदैन के जरिए से ये जो हयात पाया है इसके अंदर उनका फरीजा तय हो रहा है कि वालिदैन के तई बच्चों की जिम्मेदारी ये है कि वो अपने वालिदैन के हक में दुआ किया करें। कुरान मजीद इस जिम्मेदारी को तय कर रहा है। जिस तरीके से बच्चों के तई वालिदैन की जिम्मेदारी है उसी तरीके से वालिदैन के तई बच्चों की जिम्मेदारी है। और हमारी जिम्मेदारियां ज्यादा हैं इसलिए कि कल उन्होंने ये वजूद अगर हमको दिया, ये हमारे पास हाथ, आंख, जबान, फिक्र, सलाहियत, ये जो कुछ है ये सारी नेमतें अगर देखी जाए तो दी हुई वालिदैन की हैं। ये हाथ हमारे पास कहां से आया? ये वालिदैन ही के वजूद का हिस्सा है, वरना हमारे ये हाथ ना होते, हमारी आंखें ना होती। ये परवरदिगार की कुदरत, उससे कोई इनकार नहीं है, लेकिन बनी किसी शय से ये सारी चीजें ना, वो एक कतरा कि जिसके अंदर वजूद की ताकत पाई जा रही थी, जो रहम मादर में मुंतकिल हुआ, उसी के जरिए से ये सारा वजूद हमें हासिल हुआ है। तो ये सब हमारे पास है किसका? वालिदैन का दिया हुआ। और जब उनका दिया हुआ है तो फिर खबरदार, ये हाथों में कितनी भी ताकत हो जाए, कितनी भी तवानाई आ जाए, लेकिन जब वालिदैन के सामने जाना तो अपने शानों को झुका के जाना। कुरान फिर दूसरी आयत में बच्चों की जिम्मेदारी तय कर रहा है कि बाप के सामने आओ, मां के सामने आओ तो अकड़ के नहीं आना, बल्कि शानों को झुका के आना। तुम्हारे पास जबान है, आज बोलने की सलाहियत हो गई है, कल ये सलाहियतें तुमको इन्हीं के जरिए से मिली हैं। अगर इन्होंने अपना खून जिगर पिला पिला के तुम्हें तवाना न किया होता तो आज तुम्हारे पास बोलने की सलाहियत ना होती। तो फिर वला तकुल लहुमा उफ्फिन, देखो खबरदार, फिर इनके सामने उफ तक ना करना, इसलिए कि ताकत जो कुछ आज है तुम्हारे पास वो इनकी दी हुई है। और जो चीज जिसने अता की हो ये नेकी के खिलाफ है, ये एहसान के खिलाफ है। किसी ने हमको कोई ओहदा दिया हो, हम वो ओहदा उसी के खिलाफ इस्तेमाल करने लगे, कितनी अजीब बात है। तो जो ताकत हमें वालिदैन ने अता की है हमें समझना चाहिए। और इसमें सिर्फ वालिदैन का फायदा नहीं है बल्कि इंसान के जाती वजूद में फायदा है, खुद इंसान का फायदा है। पढ़िए तारीखें, एक शख्स है कि जो मौलाए कायनात के जमाने में बेहतरीन इंसान है, खुद भी नेकियां करता है, दूसरे लोगों को भी नेकियां दे, नेकियों का सबक देता है, नेकी की राह पे चलने की दावत देता है, पूरे मुआशरे को दावत दे रहा है। लेकिन उसका एक बेटा है कि जो दीन से फिरा हुआ है, अच्छे काम नहीं करता, गलत सोबतों में बैठता है, गलत उमूर अंजाम देता है। बाप बार बार उसको समझाता है। एक दिन बाप को गुस्सा आया कि सारी दुनिया को हम अच्छाइयां सिखा रहे हैं और हमारा ही बेटा बुराइयों में मुलफ्फिस है।
خطاؤں میں ملوث ہے. باپ نے تند لہجے میں, سخت لہجے میں اپنے بیٹے کو سرزنش کی, سمجھایا کہ ایسے کام نہ کیا کرو. تاریخ کہتی ہے اس نے ایک لکڑی اٹھائی اور اٹھانے کے بعد اپنے باپ کو مارنے لگا اور کہتا ہے خبردار, اب ہم جوان ہو گئے ہیں, اب ہم بڑے ہو گئے, اب آپ ہم کو چھوڑ دیجئے, ہمیں خوب معلوم ہے کہ اچھا برا کیا ہے, ہم خوب جانتے ہیں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے, آپ سے زیادہ ہمارے پاس عقل ہے, آپ سے زیادہ ہمارے پاس شعور ہے. باپ رونے لگا, اس نے کہا سنو, اگر تم باز نہیں آؤ گے تو میں مکے میں جاؤں گا, خانہ کعبہ کے غلاف کو پکڑ کے تمہارے لیے بد دعا کروں گا. وہ کہتا جہاں جا کے آپ کو ہمارے لیے جو کرنا ہے کیجئے, لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ یہ آخری بار تھا کہ آپ نے ہم کو نصیحت کی, ہمیں سمجھانے کی کوشش کی, ہمیں روکنے کی کوشش کی, اب اس کے بعد خبردار ایسا ہمارے ساتھ کرنے کی کوشش نہ کیجئے گا. باپ کا دل ٹوٹا, باپ تاریخ کہتی ہے کہ اٹھا اور اٹھ کے مکے گیا, خانہ کعبہ غلاف کعبہ کو پکڑ کے باپ نے بد دعا کرنا شروع کی, پروردگار میں اپنے بیٹے کی نصیحت کر رہا تھا, میں بیٹے کی اصلاح چاہتا تھا, میں بیٹے کو اپنے جہنم میں جلتا ہوا کیسے دیکھ سکتا تھا, لیکن میرے پروردگار اس نے میرا دل توڑا ہے, اے میرے اللہ اس کو دنیا میں عذاب سے دوچار کر دے. ابھی باپ کی دعا مکمل نہیں ہوئی تھی کہ اس کا پورا جسم سوکھنے لگا, مفلوج ہو گیا. آپ ذرا سوچیں کیوں ہوا ایسا, صرف باپ کی نافرمانی کی وجہ سے. والدین کی فرما برداری انسان کو بلندیاں عطا کرتی ہیں. مولا کائنات آواز دیتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم, را اباک یوراؤ کا ابنک, اپنے باپ کی طرف توجہ دو, تمہارا بیٹا تمہاری طرف متوجہ ہوگا. اپنے باپ کا خیال کرو, تمہارا بیٹا تمہارا خیال کرے گا. ہم اگر والدین سے حسن سلوک رکھیں گے تو ہماری نسلیں, ہماری اولاد ہم سے حسن سلوک روا کرے گی, ورنہ اگر ہم نے اچھائیاں نہیں کی تو ہماری اولاد ہم کرے گی. اگر ہم اچھائی کریں گے, خود پیغمبر اسلام نے فرمایا ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء, ان پہ تم ان پہ رحمت کرو, جو آسمان پہ وہ تمہارے ساتھ رحمت کرے گا. تو جب عام لوگوں کرنے پہ خداوند عالم ہمارے ساتھ رحمت انجام دے, تو اگر ہم والدین کے ساتھ جن کے ساتھ اس نے سلوک کا قرآن حکم دے رہا ہے, پھر ان کے ساتھ کس طریقے کا برتاؤ ہونا چاہیے, کیسے ہم کو رہنا چاہیے. انسان پڑھے, پیغمبر اسلام نے فرمایا کہ تین چیزیں ایسی ہیں کہ جس کی سزا اسی کائنات میں ملتی ہے, بعد میں آخرت کا حساب ہے وہ اپنی جگہ ہے, وہ ختم نہیں ہوتا, لیکن دنیا میں بھی اس کی سزا ملتی ہے. تین چیزیں ایسی ہیں, پہلی چیز عقوق الوالدین, اگر والدین کسی کو آگ کر دیں تو اس کی سزا اسے اسی دنیا میں ملتی ہے, آخرت میں انتظار کی ضرورت ابھی نہیں ہے, اسی دنیا میں وہ ذلیل ہوتا ہے, اسی دنیا میں خوار ہو جاتا ہے, اسی دنیا میں فقیر ہو جاتا ہے. اگر والدین کسی کو آگ کر دیں, والدین کی ناراضگی فقر کا سبب بنتی ہے, پیغمبر اسلام کی حدیث ہے. تو ہم کو اگر خود اپنے کو اچھا رکھنا ہے, یہ ہماری اپنی ذاتی فائدے کے لیے بھی ہے کہ ہم والدین کے ساتھ حسن سلوک کریں,
पहली चीज उकूकुल वालिदैन वल बगयो मिनन्नास, और लोगों के साथ वल बगयो अलन्नास, लोगों के ऊपर जुल्म करने की सजा इसी दुनिया में मिलती है। वक्कुफरानुल एहसान, और अगर किसी ने तुम्हारे साथ नेकी की है, अगर उसके साथ नेकी नहीं करोगे तो उसकी सजा इसी कायनात में मिलेगी। क्योंकि मेरा मौजू असल वालिदैन के सिलसिले से है, लिहाजा मैं इन दो मरहलों को अभी छेड़ नहीं रहा हूं कि जुल्म लोगों का क्या है, लोगों के ऊपर जुल्म करना, बहुत सी चीजें हैं जुल्म के, बहुत से, खाली मारना जुल्म नहीं है, किसी को कत्ल कर देना जुल्म नहीं है, किसी का हक छीन लेना जुल्म नहीं है, जुल्म के बहुत से दावे हैं। अगर लोगों के ऊपर जुल्म करोगे तो उसकी सजा इसी कायनात में मिलेगी। किसी ने नेकी की तुम्हारे साथ, तुम उसके साथ अच्छा ही नहीं कर रहा, इसकी सजा इसी कायनात में मिलेगी। लेकिन उसके साथ इंसान अगर वालिदैन के साथ अच्छा सलूक ना करे तो फक्र का सबब बनता है। पैगंबर इस्लाम का दौर है, तारीख पढ़े इंसान, ये वाकयात हमारे लिए इबरत आमेज है, हमें इनसे दर्स लेना चाहिए। पैगंबर इस्लाम का दौर है, एक शख्स आया और आने के बाद कहता है कि पैगंबर इस्लाम, हमारा बेटा साहिब सरवत है, उसके पास दौलत है, हम बूढ़े हैं, वालिदैन वो हमारा ख्याल नहीं करता। पैगंबर इस्लाम ने फौरन उसे तलब किया और बुला के कहा कि खबरदार, जैसे तुम्हारी जिम्मेदारी तुम्हारे बच्चे और तुम्हारी बीवी है, उसी तरीके से वालिदैन तुम्हारी जिम्मेदारी है, इनके नाना नफके की जिम्मेदारी है तुम्हारे ऊपर, तुम इनका ख्याल करो। इस महीने का नानो नफका मैं दे रहा हूं, इसके बाद का नानो नफका तुम दोगे। यह कह के पैगंबर इस्लाम ने कुछ खजूरें, कुछ सामान उसको दिया। तारीख कहती है महीना पूरा हुआ, दूसरा महीना आया, बेटे ने फिर नानो नफका नहीं दिया, फिर सामान लाके नहीं दिया, कोई तवज्जो नहीं की वालिदैन की। बाप फिर आया नबी की खिदमत में, या नबी अल्लाह, आपकी खिदमत में मेरे बेटे ने आकर के वादा किया था, लेकिन इस महीने भी उसने हमें तवज्जो नहीं दी, हमारे पास खाने पीने को नहीं है, हम फक्र फाके की जिंदगी गुजार रहे हैं, वो साहिब सरवत है मगर मेरा ख्याल नहीं कर रहा है। पैगंबर इस्लाम ने बुलाया। अब जब नबी की खिदमत में आया तो कहा, या नबी अल्लाह, ये मेरा बाप झूठ बोल रहा है, मेरे पास कोई सरवत नहीं, मेरे पास दौलत नहीं है, हम खुद खाने पीने से मोहताज हैं, यह आपके सामने दरोगोई से काम कर रहा है। नबी साहिब इल्म लदुन्नी है, पैगंबर इस्लाम कहते हैं कि तू झूठ बोल रहा है, तेरा बाप झूठ नहीं बोल रहा है, लेकिन चूंकि तूने अपने बाप को झूठा कहा है तो सुन ले, इसकी सजा परवरदिगार ये देगा कि रात नहीं आएगी और तू इनसे ज्यादा फकीर हो जाएगा, इनसे ज्यादा मोहताज हो जाएगा। लोग तारीखों ने लिखा कि अभी शाम का वक्त आया था कि अगल बगल के लोग उसके दरवाजे पे आए, दक्कुल बाप किया, कहा तुम्हारे घर से बहुत बुरी बू आ रही है, खजूरों के सड़ने की, तुम्हारे गल्लों के सड़ जाने की बू आ रही है, हमसे रहा नहीं जा रहा है, ये सारे तुम अपने सड़े हुए सामान शहर के बाहर फेंकवाओ। अब जो उसने जाके अपना अंबार खोला तो देखा खजूरें सड़ चुकी हैं, दूसरे असबाब उसके जाया हो चुके हैं, मजबूर होके उसने मजदूर बुलाया, मजदूर बुला करके सारा सामान शहर के बाहर फेंकवाया, फेंकवा के अब जो वापस आया कि मजदूरों की मजदूरी दे, और अब जो अपनी तिजोरी को खोला तो वहां देखा कि जो सिक्के थे वो लोहे में बदल गए हैं, परेशान हो गया।
आके कहा मजदूरों से कि हम तुम्हारी मजदूरी भी नहीं दे सकते, हमारे सारे सिक्के ऐसे हो गए। मजदूर कहां सुने, उन्होंने जाहिर समझा कि ये बहाना कर रहा है, जहां इतने सामान हो जिसके पास खराब होने के लिए, वो कितना सर्वतमंद होगा, लिहाजा उसको पीटा मारा। क्या हुआ नतीजा, ये सब कुछ किस बुनियाद पे हुआ, एक बाप की बेहुर्मती की बुनियाद पे, वालिदैन की बेतवज्जोही। अलग सबब है बाप की बेएहतरामी, ये अलग सबब है। लिहाजा हमको चाहिए कि हम इन वाकयात से इबरत हासिल करें, हम अपने वालिदैन के साथ एहतराम से पेश आए, हुस्ने सुलूक से पेश आए। इसलिए कि जब वालिदैन का एहतराम इंसान करता है तो उसकी उम्र में बरकत होती है, उसके रिस्क में बरकत होती है, इनकी दुआओं के जरिए से उसकी हयात में बरकतें आती हैं। आप देखें बहुत से आपको वाकयात मिलेंगे कि जहां इंसान कामयाब हुआ है तो सिर्फ माँ बाप के एहतराम की बुनियाद पे, माँ बाप से हुस्ने सुलूक की बुनियाद के ऊपर। हमको तारीख बहुत से ऐसे वाकयात बयान करती है, जाहिर है बहुत ज्यादा वक्त लेना मंजूर नहीं है, लेकिन एक है बेहतरामी, लेकिन जिनके रुतबे हैं सेवा उनको सेवा मुश्किल है। उसने बाप को दरोगो कहा, झूठा कहा, खुली बेहतरामी की। लेकिन जनाबे यूसुफ का आम लोगों की बात क्या, जनाबे यूसुफ जो पैगंबर हैं, जब अजीज मिस्र बन गए और अपना पैराहन अपने भाई के जरिए भेजा और जनाबे याकूब की बीनाई वापस आई और उन्हें पता चला कि वो वहां अजीज मिस्र हैं, तो उन्होंने कहा सब लोग चलो मिस्र यूसुफ से मुलाकात के लिए, आए यूसुफ से मुलाकात करने के लिए। यहां यूसुफ बादशाह है मिस्र के, लिहाजा जब उनको खबर लगी, वो भी पूरे जाओ जलाल के साथ अपनी सवारी पे बैठ करके आए। जब बाप का सामना हुआ तो बेटे से बाप ने पूछा कि ये यहां का बादशाह है, तो बेटे ने यहोवा ने कहा नहीं बाबा, ये आपका बेटा यूसुफ है। बाप फौरन इतना सुनते ही मरकब से कूदा जल्दी से जनाबी यूसुफ से मिलने के लिए, मगर जनाबी यूसुफ थोड़ी देर के लिए उन्होंने तवक्कुफ किया, ऐसा नहीं कि बाप का एहतराम नहीं किया, उतरना चाहते थे मगर जहन में ख्याल आया मैं बादशाह हूं, इतने अफराद हैं हमारे साथ, हमारा जाओ जलाल है, और इस तसव्वुर के बाद फिर उतर गए। आए बाप से मिले, मुलाकात खत्म हुई, लेके आए। तारीख कहती है कि जिब्रील अमीन नाजिल हुए और नाजिल होकर के कहा परवरदिगार ने पूछा है कि मेरे सालेह बंदे और अपने पिदरे बुजुर्गवार की मोहब्बत और उनके एहतराम में तवक्कुफ क्यों किया, और उसके बाद कहा अपने हाथ को खोलो। जनाबी यूसुफ ने हाथ खोला, एक नूर उनके हाथ से निकला और आसमान की तरफ चला गया। जनाबी यूसुफ ने पूछा जिब्रील ये क्या था कि जो मेरे हाथ से जो नूर निकल के चला गया, कहा ये नूरे नबुवत था कि जो अब आपकी नस्ल में मुंतकिल नहीं होगा। किस बुनियाद पे, बाप की बेहतरामी नहीं की थी, एहतराम में जरा सा तवक्कुफ किया। अब हर इंसान सोचे जब जरा से तवक्कुफ की बुनियाद के ऊपर अल्लाह नबुवत ले ले, शरफ छिन जाए अगर मां बाप का एहतराम ना हो। लिहाजा हमको चाहिए कि हम अपने मां बाप का एहतराम करें। आज इन बच्चों के सर से मां और बाप दोनों का साया उठ गया। किस मुसीबत में है ये बच्चे, कौन एहसास कर सकता है, किस परेशानी में है। ये दौर खुद आलाओं मसायब का दौर है, जहां वालिदैन के दीदार के लिए, आखिरी दीदार के लिए
बेटी सफ़र नहीं कर सकी, दो बेटियां ज़रूर मौजूद रहीं मगर एक बेटी ना आ सकी। सोचिए उसके लिए कितने इम्तिहान की मंजिल है, जिसने पाला, जिसने परवान चढ़ाया, जिसकी दुआओं ने कामयाब बनाया हो, वो वालिदैन इस दुनिया से चले जाए, बहुत सख्त है। और ये बात याद रखिएगा, ये वालिदैन सिर्फ और सिर्फ हयात भर ये काम नहीं आते, बल्कि ये दुनिया से चले भी जाएं तब भी इनकी दुआएं औलाद के हक में मुस्तजाब होती हैं। मां उस अजीम नेमत का नाम है। तारीख आपकी निगाहों के सामने है कि जनाबे मूसा जैसा नबी जब मां का साया सर से उठा तो आवाज आई, मूसा अब जरा देख भाल के कदम रखना, या नबी अल्लाह, ए परवरदिगार, मैं तेरा नबी हूं, क्या हुआ कि अब तो हमसे ये कह रहा है कि मूसा देख भाल के। परवरदिगार की आवाज आई, इसलिए कि वो मां जो तुम्हारे हक में दुआएं करती थी वो इस दुनिया से उठ गई। तारीख पढ़िए, पैगंबर इस्लाम हदीस इरशाद फरमाते हैं कि अगर किसी औलाद को परेशानी का सामना हो तो उसे चाहिए कि वो अपनी माँ की कब्र पे जाए और जाने के बाद कब्र पे बैठ के कहे, अम्मा मेरे हक में दुआ करो, मैं परेशान हूं, मैं परेशान हूं। इसका मतलब मां की दुआ मरने के बाद भी औलाद के काम आती है। और इन रिश्तों की अहमियत व अजमत को अगर अहले बैत ना होते तो कोई समझा नहीं सकता था, चाहे वो मां हो और चाहे बाप हो। ना मां की शफकतों को अहले बैत से हट के कोई समझा सकता था, न बाप की मोहब्बतों को कोई अहले बैत के अलावा समझा सकता था। मैं दलील देना चाहता हूं, पढ़िए तारीख, सारी कायनात अगर मोहब्बतों की दलील भी लाएगी तो हयात तक मां से कितनी ही मोहब्बत औलाद को हो या औलाद कितनी ही मोहब्बत मां से करती हो, सारी वाकयात और सारी दलीलें आपको मिलेंगी मगर मां की हयात तक। लेकिन सरकार सैयदुश्शोहदा ने कायनात को बताया, याद रखना मां मरती है, ममता नहीं मरती। आज इन बच्चों के सर से मां बाप का साया उठा है। मैं सिर्फ दो चार जुमले इनकी तस्कीन के लिए, इसलिए कि अहले बैत की मुसीबत, जब इंसान इस मुसीबत को, इन मसाइब को सुनता है तो उसकी निगाह में अपनी मुसीबत छोटी हो जाती है। एक बेटी परदेश में रह गई, अपने मां बाप का दीदार नहीं कर सकी। कौन सी मिसाल है कायनात में कि जो इस बेटी के दिल को तसल्ली दे सके, अगर करबला ना हो, अगर अहले बैत ना हो, अगर जनाबे सुगरा की तारीख सामने न रखी जाए तो इस बेटी को दिलासा कैसे दिया जाए कि इस बेटी के लिए इतना सोच ले तो उसे तस्कीन मिल जाएगी कि तुम्हारा बाप दुनिया से गया, तुम्हें पता है उसे कब्र मिल गई, उसे दफन किया गया, लेकिन ठीक है तुम दीदार नहीं कर सकी मगर तुम्हारे बाबा के सरोतन में जुदाई नहीं हुई, तुम्हारे बाबा का लाशा बेगोरो कफन नहीं पड़ा रहा, तुम्हें किसी ने आने के बाद ये इत्तला नहीं दी कि तुम्हारे बाबा के लाश पे घोड़े दौड़ाए गए, मगर सोगरा के दिल से पूछो कि उस बेटी को जब खबर मिली है तो इन सारे मसायबों की खबर मिल रही है। लिहाजा अहले बैत
रिश्तों की कदर को पहचानवाते हैं। जनाब जहरा सलामुल्लाह अलैहा की शहादत के बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ये बताने नहीं आए थे कि जनाब सैयदा हमें बहुत चाहती हैं, पाती आके माँ के खड़े होकर के अगर ये जुमला कहा कि अम्मा उस वक्त तक हुसैन आपके करीब नहीं आएगा कि जब तक आप खुद ना बुलाएं। ये हुसैन अपनी मोहब्बत के लिए नहीं कह रहे थे बल्कि कायनात को माँ की मोहब्बतों की दलील देना चाहते थे कि दुनिया वालों याद रखो माँ मर जाए मगर मामता नहीं मरती। अब जैसे ही सरकार सैयदुश्शोहदा ने रिवायत कहती है कि तीन जुमले कहे, पहला जुमला कहा अम्मा तेरी आँखों की ठंडक हुसैन आया है बंदे कफन नहीं टूटे, दूसरा जुमला कहा अम्मा तेरे दिल का चैन हुसैन आया है बंदे कफन नहीं टूटे, एक तीसरा जुमला अजीब गुर्बत के आलम में हुसैन ने कहा अम्मा तेरा गरीब हुसैन आया है। जहरा ने बंदे कफन तोड़ दिए, आ मेरे लाल मेरे सीने से लग जा, माँ को गवारा नहीं है कि तू अपने आप को गरीब कहे। ए आजादारो इमाम हुसैन ने कायनात को बाखबर किया कि माँ मरती है मगर मामता नहीं मरती। ए आजादारो माँ की मामता की दलील तो मिल गई मगर अभी बाप की शफकतों और मोहब्बतों की दलील कायनात को नहीं मिली कि बाप जब तक जिंदा रहता है तभी तक औलाद से मोहब्बत करता है या शाह मरने के बाद भी औलाद से मोहब्बत करता है। यह दलील भी हुसैन ही ने फराहम की। अरे किस वक्त जब शबे आशूर चार बरस की बेटी, वो बेटी जिसने तमाचे खाए, वो बेटी जिसके गोशवारे छीने गए, वो बेटी जिसके कुर्ते का दामन जलाया गया, वो बेटी जिसको तमाचे मारे गए, वो बेटी शाम गरीबा के अंधेरे में आवाज दे रही है मेरे बाबा कहां हो, मेरे बाबा कहां हो। अरे कटी हुई गर्दन से हुसैन ने आवाज दी एलैया एलैया या बुनैया ए सकीना तेरा बाबा इधर है। हुसैन ने सकीना की मोहब्बत की दलील नहीं दी कि बेटी और बाप की एक सकीना की मोहब्बत की दलील नहीं बल्कि बेटी और बाप के रिश्तों की कदरों को कायनात के सामने पेश किया कि देखो बाप मर भी जाए तो बाप की शफकतें नहीं मरा करती। अरे मैं चार बरस की बेटी को आवाज दे रहा हूं। हाँ आजादारो तारीखों ने यह कहा है, जनाब इब्राहिम के हवाले से यह जुमला मिलता है कि बेटियां मां बाप के जनाजों की जीनत हुआ करती हैं। किसी ने जनाब इब्राहिम को दुआ करते हुए देखा कि जनाब इब्राहिम आवाज दे रहे हैं हे परवरदिगार मुझे एक बेटी अता कर दे। लोगों ने कहा या नबी अल्लाह आपके पास इसहाक और इस्माइल जैसे बेटे हैं, आप ये दुआ क्यों कर रहे हैं। जनाब इब्राहिम ने कहा अरे तुम्हें नहीं मालूम बेटियां मां बाप के जनाजों की जीनत हुआ करती हैं। हाँ ये दो बेटियां जिन्होंने मां बाप के जनाजे उठाए, अरे ये गिरिया किया होगा, रोई होंगी, तड़पी होंगी, हक है इनका, मातम करें, गिरिया करें। मगर आजादार हो, अरे जिस तरीके से शाम गरीबा में सकीना अपने बाबा के जनाजे की जीनत बनी, अरे वैसे कोई बेटी कायनात में न मिलेगी। ए बेटी वाप दौड़ी हुई जिस वक्त बाप के लाशे पे आई, अरे क्या देखा, लाशा टुकड़ों में तकसीम है, तीरों पे मुअल्लक है हुसैन। अरे उस आलम में सकीना ने अरे तन्हाई में बैठ के बाबा के जिस्म से अजब नहीं तीर जुदा किए हो। ए बाबा, अरे बेटियां माँ बाप के जनाजों की जीनत होती है। ए मेरे बाबा, अरे तुम पे कोई रोने वाला नहीं, ये सकीना ये यतीमा तुम्हारा मातम करने इस शाम गरीबा में तुम्हारे मक्तल में आई है। ए बाबा, अरे सकीना को तमाचे मारे गए, ए बाबा चादरें छीन ली गई, ए बाबा खेमों में आग लग गई, ए बाबा तेरी बेटी गरीब हो गई। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैह राजून, रदन बकदाही व तस्लीम अल्लामरे बारेला, तुझे वास्ता है मोहम्मद वाले मोहम्मद का, हमारे इस कलील जिक्र को कबूल फरमा। ए मेरा अल्लाह, तुझे वास्ता है मोहम्मद वाले मोहम्मद का, जुमला अमवात मोमिनीन व मोमिनात पे रहमत नाजिल फरमा, उनकी मगफरत फरमा। ए मेरे अल्लाह, खुसूसन
ये मरहूमीन जिनके इसाल सवाब की मजलिस है, मेरे अल्लाह उनके दरजात को बुलंद फरमा, उन्हें जवार मासूमीन में जगह इनायत फरमा, उनके बच्चों को सब्र जमील अता फरमा, ख़ास तौर से इन बेटियों के दिलों को तस्कीन फराहम कर। ए मेरे अल्लाह, इस गुर्बत के आलम में जिस तरीक़े से ये बच्चे ज़िक्र अहले बैत करके इसाले सवाब भी कर रहे हैं, अपने दिलों की तस्कीन का सामान भी फराहम कर रहे हैं, ए मेरे अल्लाह इस वबा को जल्द अज जल्द ख़त्म कर दे, ताकि तेरे अहले बैत का तस्करा शायान शान हो सके। मेरे परवरदिगार, जहाँ जहाँ भी अहले बैत के चाहने वाले, उनकी जान माल इज़्ज़त आबरू की हिफाजत फरमा। उलमाए किराम आयात एज़ाम का साया हमारे सरों पर सलामत रख। मेरे अल्लाह तमाम मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमा। मेरे परवरदिगार वारिस अहले बैत इमाम ज़माना के ज़ुहूर में तअजील फरमा, इन दज़ुहूर इतनी तौफ़ीक दे कि हम अपने इमाम को पहचान सकें, उसी इमाम का वास्ता हमको उनके आवान अंसार में शुमार फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउ दुआ। आप हजरात से फिर गुजारिश है, एक बार और सूरह हम्द 3 मरतबा सूरह इख़लास की तिलावत फरमा कर मरहूमा मग़फ़ूरा मोहतरमा अनीस फातिमा बिनते मिर्ज़ा मुख्तार हुसैन साहब, मरहूम सैयद शाह इम्तियाज़ हुसैन साहब मरहूम, इन मरहूमीन की अरवाह को और अपने अपने मरहूमीन की अरवाह को इसाल फरमा दें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद।